मिनिस्टर माइनॉरिटी अफेयर्स सेंट्रल गवर्नमेंट का इस्तकबाल करता हूँ। आप तमाम ट्रेनर्स की जानिब से, हज कमेटी ऑफ इंडिया की जानिब से मैं उनका खैर मकदम करता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, काफ़ी तफसील से आपने मौलाना नसीम साहब को सुना, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ, इस्तकबाल करता हूँ। और आगे की कार्रवाई इंशाल्लाह मुख्तसर आधे घंटे के प्रोग्राम में मुकम्मल होगी, फिर वक्फा होगा। للجنة الحج الهندية على جهودها وتعاونها مع القنصلية السعودية في كل ما بشأنه خدمة الحجاج الكرام، حيث تم إنهاء إجراءات التأشير بكل يسر وسهولة وبدون أي تأخير للعام الماضي. إن حكومتنا تسعى كل سنة لتوفير المزيد من أرقى خدمات الضيافة والأمن والرخاء والاستقرار لضيوف الرحمن. بفضل الله لقد تجاوز عدد الحجاج العام الماضي أكثر من 2 مليون حاج من مختلف دول العالم. إن كلفة مشاريع الحرمين الشريفين تعد الأعلى في العالم على مستوى تكلفة المشاريع مثل الطرق والنقل والقطارات والبنية التحتية باستخدام التقنية الحديثة، حيث يقوم على خدمة الحاج أكثر من 300,000 موظف حكومي سنويا في مختلف المجالات والمواقع. إننا نفخر دوما بأن نكون خدام الحرمين الشريفين، ونسعى أن يكون الحج في كل سنة متطورا وميسرا لكل المسلمين من بقاع الدنيا. وندعو الأخوة القائمين على لجنة الحج الهندية ليكونوا شركاء معنا في النجاح كما هم دائما، وذلك بتوعية الحجاج للالتزام بالتعليمات والتنظيمات التي تسهل لهم أداء مناسكهم بيسر وسهولة. شكرا لكم. اور حاضرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم شکر گزار ہیں حج کمیٹی کے کہ ان کا تعاون اور سعودی کونسلیٹ کے ساتھ میں ان کا تال میل بہترین رہا، جس کی وجہ سے ہم حجاج کرام کی بہتر خدمت کر پائے۔ گزشتہ سال حج کمیٹی اور سعودی کونسلیٹ کے تعاون سے حج ویزا کی کاروائی بحسن خوبی وقت رہتے ہوئے انجام پائی تھی۔ سعودی کونسلیٹ، سعودی حکومت اس بات کی ہمیشہ کوشش کرتی ہے کہ ہر سال حج کے لیے بہتر سے بہتر خدمات پیش کی جائیں۔ سعودی کے جو سعودی گورنمنٹ کا جو حج کے لیے بجٹ ہے وہ دنیا کا مہنگا ترین بجٹ ہے، جس کے ذریعے سے وہ روڈ ٹرانسپورٹیشن، امن و امان اور انفراسٹرکچر کی خدمات کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش اور سعی کرتی ہے۔ ہم ہمیشہ اس بات پر فخر کرتے ہیں کہ حرمین شریفین کی خدمت کی سعادت ہمیں حاصل ہے، اور ہمیشہ ہم خدمت حج کو باعث فخر سمجھتے رہتے ہیں۔ سعودی کونسلیٹ حج کمیٹی سے اور ان کے اعضاء سے اور جتنی بھی انجمن تنظیمیں ہیں جو خدام حج تنظیمیں ہیں، ان سے گزارش کرتی ہے کہ ہمارا تعاون ان کے ساتھ جاری و ساری رہے۔ آپ حجاج کرام کی تربیت کریں اور انہیں بتائیں کہ کس طرح سعودی عرب میں نظم و ضبط کی اور قاعدے قانون کی پابندی کریں، جس سے حج کو، مناسک حج کو بہترین طریقے پر آسانی کے ساتھ انجام دیا جا سکے۔ ہم آپ کے شکر گزار ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ہوگا تو اس میں کسی نے بتایا کہ صاحب اس کا ہینڈل ٹوٹ گیا تھا، تو ہینڈل تو ٹوٹ ہی جائے گا جب جس میں 20 کلو رکھنا ہو، تو اس میں آپ جو ہے وہ 40 کلو کا آٹا بھر لیں گی تو ہینڈل ٹوٹ جائے گا۔ تو وہ یہ ساری چیزیں ہیں، اور یہ ساری چیزیں آپ جب بتائیں گے تو بہت ہی امپورٹنٹ ہوگا۔ جو ان کو جو ہے وہ کئی ایسے ڈاکومنٹ ہوتے ہیں پاسپورٹ کے علاوہ بھی جو ان کو اپنے پاس رکھنے ہوتے ہیں، وہ آپ کو سب مل گیا ہوگا۔ اور میں مانتا ہوں کہ آپ جو ٹریننگ دیں گے اور جو بھی ہندوستان کے کسی بھی کونے سے جو مسلم حضرات حج کے لیے جا رہے ہوں گے، وہ جو ہے اس سے فیضیاب ہوں گے، اس سے وہ بہت فائدہ ہوگا۔ اور میں تو سی او صاحب اور چیئرمین صاحب آپ سے بھی کہوں گا کہ یہ جو پورے ملک سے ٹرینرز آئے ہوئے ہیں، ان کا رول بہت امپورٹنٹ ہے۔
जो जिस स्टेट में या जिन जगहों पर आपको रिपोर्ट मिले कि ये ट्रेनर जो हैं वो बहुत अच्छी तरह से ट्रेनिंग और उनके इलाकों में जो ट्रेनिंग दी दे करके जो जो लोग हज करने जाते हैं जहाँ से बहुत अच्छी रिपोर्ट मिले उनको जो है वो इनाम देना चाहिए, उनको सम्मानित करना चाहिए और उनको जो है वो एक अच्छा बहुत अच्छी तरह से कोई एक फंक्शन करके और उनको बुलाना चाहिए और इंशाल्लाह इस बात जो है वो आप देखिए। मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद, बहुत बहुत शुभकामनाएं और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको जो जिम्मेदारी दी गई है उसमें आप कामयाब होंगे। अल्लाह हाफिज़। सी जी आई के से अंसार गार्बी साहब, वी ऑल आर हियर टू इनॉग्रेट द कॉन्फ्रेंस हॉल विच दिस हॉल विल वेयर यू आर सिटिंग एंड अनदर सेक्शन पासपोर्ट सेक्शन विच विल बी इनॉग्रेटेड आफ्टर दिस प्रेस नोट। फ्रेंड्स, हज 2019 हज 2019 की तैयारियां और प्रिपरेशन हज कमेटी ऑफ इंडिया, हमारा जो कौंसलेट जनरल है सऊदी अरब में हज कौंसलेट और मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स ने मिल करके लगभग 3 महीने पहले पूरे हज की तैयारियों को की प्रक्रिया प्रोसेस शुरू किया और पिछली बार भी लगभग 1.5 महीने पहले हम लोगों ने शुरू किया था हज 2018 का और 2019 का भी जो हज की तैयारी है उसको हम लोगों ने काफ़ी पहले पूरा किया है और हम लोगों की शुरू से एक कोशिश रही है कि पूरे के पूरे हज की जो प्रोसेस है, प्रक्रिया है, उसमें बिचौलियों की भूमिका को ख़त्म किया जाए और बिचौलियों की भूमिका को ख़त्म करने का जो प्रोसेस हम लोगों ने शुरू किया है उसका एक नतीजा है। सॉरी, उसका नतीजा है कि सब्सिडी को के ख़त्म होने के बावजूद भी हज यात्रियों पर कोई भी नाजायज़ बोझ नहीं पड़ने दिया गया और इस बार खुशी की बात है कि जो जीएसटी 18% थी हज यात्रा पर, वो जीएसटी अब 5% हुई है और जिसका नतीजा है कि कई ऐसे इम्बार्केशन पॉइंट हैं जिस इम्बार्केशन पॉइंट से कि बहुत बड़े तादाद में जो हज यात्री हैं उनको राहत मिलेगी। एग्जाम्पल के तौर से जो अभी तक अनुमान है, जो श्रीनगर से हज यात्री जाएंगे उनको पर हज यात्री 11,377 जीएसटी कम होने की वजह से उनको किराए में कमी आएगी। इसी तरह से औरंगाबाद से जो यात्री जाएगा उसको भी 9,374 के इर्द गिर्द कम होगा। इसी तरह से गुवाहाटी से जाने वाले हज यात्री को भी 13,000 से ज़्यादा पैसे कम होंगे। गया से जो हज यात्री जाएंगे उनको भी जो है 11,000 से ज़्यादा इस बार जो है वो किराए में कम देना पड़ेगा। ये जो है वो जीएसटी के कम होने की वजह से। इसी तरह से लगभग और भी इम्बार्केशन पॉइंट्स हैं, उन सभी इम्बार्केशन पॉइंट से काफ़ी हद तक कम हुआ है। उसके साथ ही साथ इस बार जो है वो 21 इम्बार्केशन पॉइंट से हज यात्री जा रहे हैं जिसमें कि एक नया इम्बार्केशन पॉइंट जोड़ा गया है वो कालीकट का। साथ ही जो पूरे के पूरे हमारे हज का प्रोसेस और प्रक्रिया है वो जल्दी शुरू होने का नतीजा है कि जो सऊदी अरब में मक्के में और मदीने में जो बिल्डिंग के हायर करने का प्रोसेस है वो भी कितने दिनों पहले शुरू किया है, लगभग 3 महीने पहले हम लोगों ने शुरू कर दिया है। उससे अच्छी बिल्डिंगें मिल रही हैं और अच्छी बिल्डिंगों को हम जो है वो ऑप्ट कर पाएंगे, ये हमारी कोशिश है। उसके साथ ही जो है वो और भी जो मेडिकल फैसिलिटीज़ हैं, ट्रांसपोर्टेशन है और भी वहाँ पर जो एक्टिविटीज़ हैं उन एक्टिविटीज़ को भी हमने कोशिश की है कि वो जल्द से जल्द पूरी की जा सके। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि पिछली बार आज़ादी के बाद से सबसे ज़्यादा
175,000 से ज़्यादा इंडियन मुस्लिम्स हज यात्रा पर गए थे, जो कि अभी तक का सबसे बड़ा नंबर था। और इस बार भी हम उम्मीद करते हैं कि कुछ उससे ज़्यादा ही जाएंगे अलग अलग जगहों से। और इस बार जो है वो जो प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स हैं उनको भी, प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स की नई पॉलिसी हमने इस बार अनाउंस किया है, उनका प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स के लिए पोर्टल अलग से लॉन्च किया गया है, जिसमें कि बहुत ही ट्रांसपेरेंट तरीके से जो लोग थ्रू प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स जाना चाहते हैं उनको जो है वो हर प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स को अपने पूरे के पूरे पैकेज की इंफॉर्मेशन जानकारी जो हज का प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स का पोर्टल है उस पर देनी पड़ेगी कि आप कहाँ ठहराएंगे, आप जो है वो किस फ्लाइट से ले जाएंगे, आपका क्या किराया होगा, आप टोटल पैकेज क्या होगा। तो इसलिए जो प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स के थ्रू जो लोग जाना चाहते हैं उनको भी जो है वो ऑप्शन मिलेगा कि 1, 2, 3, 4, 5, 6 जिसके जिसका कम है उसके थ्रू वो जा सकते हैं। और हम लोगों की यही कोशिश है कि जो हज यात्री हैं उनको सुविधा मिले, वो बेहतर तरीके से हज यात्रा पूरी कर सकें। और इस सिलसिले में हज कमेटी ऑफ इंडिया, हमारा जो काउंसलेट है वहाँ काउंसलर जनरल यहाँ बैठे हुए हैं नूर साहब, जो हमारी सऊदी सरकार है उसके जिसके रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द सऊदी गवर्नमेंट इज़ हियर एज अ काउंसलर जनरल एंड, और जो है वो हमारे जो मिनिस्ट्री के ऑफिशियल्स हैं वो सब इस पूरे काम में लगे हुए हैं। इंशाल्लाह इस बार भी हज 2019 भी बहुत सफल होगा, अच्छी तरह से होगा, और आप लोगों की दुआओं से और पूरी हज कमेटी, मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स, जो हमारा सऊदी में काउंसलेट जनरल है, वो सारे के सारे मिल करके इसको बेहतर तरीके से करेंगे, मुझे यही कहना है। थैंक यू वेरी मच। तो फूल लिए तो फिर पहले मीडिया को पूरा होने तो फिर ये माइक दे दीजिए ना, उधर आवाज़ माइक उधर दे दो। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। हाँ अभी ऐसा करेंगे ना, एक्ट्रेस और एक्टर की बाहर बात कर लेंगे। और बताओ एनीथिंग? कुछ है और? नहीं नहीं मैं बाहर आपको, अगर कोई आप आपको ऐसा लगता है कि कोई इम्पोर्टेंट बाइट है मैं बाहर दे दूंगा आपको। अभी जो है वो जो हमारे जो ट्रेनर्स हैं जो अलग अलग जगहों पे ट्रेन करते हैं उनके ट्रेनर्स का जो है वो ट्रेनिंग कैंप है, जिसका कि आज 2 दिन का है, वो आज और कल के लिए 2 दिन है ना, ये 2 दिन है, जिसमें पूरे देश से अप्रॉक्सीमेट 700 ट्रेनर्स आज पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और वो अलग अलग जगहों पे जो हज यात्री जाते हैं उनको डू एंड डोंट्स, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, कैसे मक्के में मदीने में कैसे रहना चाहिए, हिंदुस्तान में जो है वो एयरपोर्ट पर क्या करना चाहिए, जहाज़ में क्या करना है, सारी चीज़ें, और प्लस अपने घर से लेकर के और एयरपोर्ट तक आना है, तो वो पूरा के पूरे प्रोसेस की जानकारी हमारे ट्रेनर्स जो है वो देते हैं। लखवी जी, जैसे कि आपने जो भी जो रूल्स बनाए, जो भी आपने वादे किए थे वो पूरी तरह से आपने पूरे किए, तो आपको लगता है जो भी लीडर्स होते हैं उनको जब भी कोई भी वादे करते हैं उन्हें पूरा करना चाहिए, ना कि जस्ट बोलना चाहिए कि हाँ हम ये करेंगे वो करेंगे? व्हाट इज योर ओपिनियन ऑन दैट इशू? जिस जो जो वादा करा है वो, जो वादा किया है वो निभाना पड़ेगा। मोदी जी को वादा जो पूरा निभाया उन्होंने, पूरा निभाया, पूरा निभाया, चलिए 15 लाख का जो वादा किया पूरा निभाया। थैंक यू। I request all dignitaries to inaugurate the passport section. हज कमेटी ऑफ इंडिया ने एक रेजोल्यूशन पास किया, उसको वो तो बता दें किया है। नहीं देखो भैया, हज जो है वो आपने हज हिंदुस्तान में तो करना नहीं है, आपको हिंदुस्तान के बाहर करना है।
और उसके लिए जो है वो हेल्थ के जो काफ़ी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से लेकर कई ऐसे ऑर्गेनाइजेशन हैं जिन्होंने एक ऐसे नियम बनाए हुए हैं, लेकिन हज कमेटी ऑफ इंडिया ने इस बार जो है वो जो अभी इस बार जो एक्सरे था या और भी जो हेल्थ टेस्ट थे उसको जो है वो बहुत सरल किया है, बल्कि जो अभी तक हो रहा था उससे जो है उसमें उसको रिलैक्स भी किया है। अरे भैया, भारत रत्न जो है वो क्या हिंदू मुसलमान सिख ईसाई देख के होता है क्या? देश की लिए और देश के निर्माण के लिए जिनका योगदान होता है उनको मिलता है, इसलिए जो है वो जो हर कुछ लोगों को जो है हर चीज़ में जो है वो कम्युनल एंगल अगर देखना है तो ये उनकी अपनी प्रॉब्लम है, देश की प्रॉब्लम नहीं। एनसीपी ने भी कहा, इसी शब्द को कहा है कि पंडितों को और पादरी को या फिर मौलवी को क्यों नहीं भारत रत्न दिया जाता इस सरकार? तो इसमें ऐसा करना चाहिए ना कि इन लोगों को जिनको चिंता है उसके लिए एक अलग से उनको भारत रत्न बना लेना चाहिए। जो अभी भारत रत्न है वो तो जो है वो उसकी लिए काबिलियत जो है वो देश निर्माण में जिनकी भी भूमिका और योगदान रहा है उनकी। अलका लांबा ने जिस तरीके से ट्वीट करके ये कहा था कि बीजेपी वाले चॉकलेटी गर्ल प्रियंका गांधी को कहा और कल उनके पार्टी में एक एक्ट्रेस शामिल हुई हैं, क्या वो भी चॉकलेटी हैं और उनको बचना चाहिए? देखो प्रियंका जी या और भी उनकी पार्टी में क्या फैसला होता है ये हमारा विषय नहीं है। पार्टी उनका परिवार जो है उनकी पार्टी है और वही उनकी प्रॉपर्टी है, तो इसलिए जो है उसमें किसको उनको क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी देनी है ये उनका अपना निर्णय है। लेकिन इतना लगता है कि जो गठबंधन है गठबंधन से उनका यकीन और विश्वास थोड़ा डिग गया है और इसलिए अपने परिवार के जो रिजर्व लोग थे जो RAC में थे कहते हैं ना रिजर्वेशन अगेंस्ट द कैंसिलेशन, तो उनको भी जो है वो मैदान में ले आए हैं। चॉकलेटी शब्द का जो इस्तेमाल किया जी सर मुझे तो नहीं मालूम, अभी टिकट किसी का अनाउंस किया नहीं, चॉकलेटी मेरी जानकारी नहीं। बिल्कुल ठीक है और इसीलिए हमने 100% वादे पूरे किए हैं। अब लोग नितिन गडकरी के बयान को तमाम आपके अपोजिशन पार्टियां देखिए प्रधानमंत्री ने जिस तरीके से वादे किए थे देखिए क्या है आप जो है वो बात का बतंगड़ कोई बनाता है तो उसकी वो उसकी प्रॉब्लम है। नितिन गडकरी जी या पार्टी के जो और भी वरिष्ठ लोग हैं वो जो है वो एकदम ऑनेस्टी के साथ साफ सुथरे तरीके से अपनी बात कहते हैं और उसका जो है वो कोई अर्थ का अनर्थ निकालने की ज़रूरत नहीं है। देखो 2019 में कोई भी मोदी जी के सामने कोई विकल्प नहीं है और ये बात जो है वो जो विपक्ष के लोग हैं वो भी अच्छी तरह जानते हैं। जब विकल्प नहीं हो जब किसी तरह का अल्टरनेटिव नहीं हो तो इसीलिए रोज़ जो है वो गठबंधन बनता है और रोज़ गठबंधन बिखर जाता है और जब गठबंधन बिखर जाता है तो उसके बाद वो अपने परिवार के लोगों को सामने ला करके खड़ा करने की कोशिश करते हैं। इसलिए 2019 में प्रधानमंत्री पद की कोई वैकेंसी नहीं है, फिर से प्रधानमंत्री देश के मोदी जी बनेंगे। थैंक यू। ना हमारी जो है वो टेस्टेड ट्रस्टेड LI है और गठबंधन में शिवसेना साथ ही है और रहेगी।